आज मैं पंचकुला अनीता जी के आया हुआ हूँ और हमने कुछ दिन पहले अनीता जी को हमने अपना मैट्रेस दिया था, तो मैं जानना चाहता हूँ, फीडबैक के लिए आया हूँ कि क्या उससे बेनिफिट रहा। तो अनीता जी, आपने हमारा मैट्रेस है वो यूज किया इवाइटोरियम का? हाँ जी सर, नमस्कार सर। नमस्कार जी। हाँ जी, मैंने मैट्रेस यूज किया है, 15 डेज हो गए हैं मुझे। 15 दिन हो गए? हाँ जी, 15 दिन हो गए हैं मुझे। तो मुझे कमर में दर्द रहता था, जिसकी वजह से मुझे लगा था कि चलो दर्द ठीक हो जाएगा, तो मैंने लिया अपने फ्रेंड से। पर मुझे नहीं पता था कि इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं। अच्छा, इसके अलावा भी आपको कुछ प्रॉब्लम? इसके अलावा भी मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स ठीक हुई हैं। अच्छा। सबसे पहले हम आईज का लेते हैं। मेरी आईज में लिक्विड फ्लूइड बनना बंद हो गया था। अच्छा। जो आंखों में जैसे जिसकी वजह से आंखें बड़ी चुभन होती है। हाँ जी, बड़ी चुभन होती है, बड़ी दिक्कत होती है मुझे। ऐसे आंखें कई बार तो मैं बंद करके बैठ जाती हूँ। हाँ, बड़ी दिक्कत वाली प्रॉब्लम। हाँ जी, हाँ जी। अब वो लिक्विड फ्लूइड बनना शुरू हो गया, जिससे मुझे मेरी आंखें बड़ी स्मूथ लगती हैं। ये बेनिफिट कितने दिन में हो गया आपको? मुझे विदिन 3 डेज। अरे वेरी गुड। हाँ जी, विदिन 3 डेज मुझे आंखें ठीक हो गई। अच्छा। उसके बाद मेरे शोल्डर में बहुत ज्यादा दिक्कत रहती थी। हाथ में इतना दर्द था कि मैं ऐसे ऊपर करती थी तो मैं ऐसे पकड़ लेती थी। अच्छा। फिर अब मैं ऐसे वैसे कैसे भी हाथ को हिलाऊं, कभी भी दर्द होता है मैं बेल्ट को बांध लेती हूँ। अच्छा, अब एकदम हाथ ऊपर हो जाता है? अच्छा, मेरे हाथ में आराम आ गया, बिल्कुल दर्द में काफी बहुत रिलीफ मिला है। बहुत अच्छा। एसिडिटी बनती थी जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान थी, कुछ भी खाओ एसिडिटी बन गई। अच्छा। मैंने मिर्च वगैरह सब छोड़ा हुआ था, पर अब मैं मिर्च वगैरह भी सब खा लेती हूँ। इसका मतलब आप वो पानी भी पी रहे हैं? हाँ जी, मैं पानी पी रही हूँ इसका। अच्छा। पानी पीने से मुझे बहुत ही हल्का फील होता है। अच्छा। और एसिडिटी ठीक हो गई है। मुझे पाइल्स थी 1 साल से। ओह, अच्छा। मैंने सारे ट्रीटमेंट ले लिए थे। अब शायद मैं ऑपरेशन करा लेती अगर मुझे ये न मिलता। विदिन वीक नहीं, विदिन 5 डेज मेरी पाइल्स बिल्कुल ठीक हो गई। बहुत बेहतरीन। मुझे यकीन नहीं। अच्छा, एक चीज मैं देख रहा हूँ कि जब मैं पहली बार आपको देखा था तब से आपके चेहरे में भी चमक है। हाँ जी, मेरे फेस पे भी चमक आई है, मुझे खुद को भी फील हो रहा है। जी। मैं उसके पानी से फेस वॉश करती हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ जी, बहुत अच्छा। तो उससे भी मुझे काफी अच्छा लग रहा है फेस को खुद को देख के। जैसे पिगमेंटेशन में ना मुझे खुद को मैं देख रहा हूँ कि आपका काफी अच्छा पता। मुझे बहुत ज्यादा पिगमेंटेशन थी, अब काफी हल्की पड़ रही है, धीरे धीरे हल्की पड़ रही है। हाँ जी, थोड़ा सा इधर से रह गई है, बाकी काफी इससे में भी मुझे दिख नहीं रहा, माइनर हो गया बिल्कुल। मुझे मेरे घुटनों में और कमर में, पहले मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ पाती थी। अच्छा। सीढ़ियाँ चढ़ती थी तो सिंगल, जैसे एक सीढ़ी फिर दूसरा पैर रखती थी, धीरे धीरे अवॉइड करती थी सीढ़ी चढ़ना। जी। अब मैं सीढ़ियों पे बड़े फटाफट चढ़ जाती हूँ, जल्दी से चढ़ती हूँ, जल्दी उतर जाती हूँ। और कमर में भी मुझे काफी, हाँ जी, सांस नहीं फूलता और बड़ा काफी मुझे आराम मिला है। मेरे हस्बैंड को खराटे की दिक्कत थी। अच्छा। हाँ जी, हाँ जी। स्नोरिंग में भी इसमें फायदा होता है? स्नोरिंग में इतना जल्दी विदिन 7 डेज। अच्छा। उनको काफी आराम मिला है, बड़ी हल्की वॉल्यूम हो गई है। मुझे नहीं लगा था इतनी जल्दी उनके खराटे भी ठीक हो जाएंगे। अच्छा, जिस समय आपको मैट्रेस दिया जा रहा था तो आप उनसे तो सोच रही थी कि उन्हें पता चलेगा? तो हाँ जी, मैंने तो अभी वो सेटिस्फाई होंगे? हाँ जी, वो सेटिस्फाई है। मैंने उनको बिना बताए लिया था कि चलो देखी जाएगी, ले लेती हूँ, पर मुझे नहीं पता था इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं। तो आपने एक ही मैट्रेस लिया और लोगों को भी बताया? हाँ जी, मैंने अपनी दीदी को दिया है, मम्मी को दिया है। अच्छा, उनको बिना बताए ही मैंने उनके लिए खरीद लिया। अच्छा। मुझे पता है इसमें इतने सारे बेनिफिट्स हैं। तो जब हमें स्वास्थ्य लाभ होते हैं ना, तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। हाँ जी, तो हम फिर कॉन्फिडेंस से आप दूसरे को दे सकते हैं। हाँ जी। तो और इसके अलावा भी कुछ? बस मैं यही चाहूंगी कि इसको सब यूज करें, बहुत ही अच्छा चीज है। तो दोस्तों, जैसा आपने देखा कि अनीता जी को बहुत ज्यादा हेल्थ के बेनिफिट्स हुए और उनके हस्बैंड को भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम थी, उसमें भी बहुत बेनिफिट हुआ है। तो दोस्तों, इसको सिर्फ अपने तक नहीं रखना, इस बेनिफिट को खुद खाली नहीं उठाना है। इसके अलावा हमें अपने नियर डियर, जो जिनका भला चाहते हैं, जिनके स्वास्थ्य में लाभ चाहते हैं, जिनका आप पैसे से भी उनको अच्छा बेनिफिट, वेल्थ के लिए चाहते हैं, उन लोगों को इसके बारे में जरूर बताइए और हम सभी लोग मिलकर बहुत अच्छा बड़ा काम कर सकते हैं। जय जय इवाइटोरियम। जय।